अभी अपॉर्चुनिटी मिले ना अब वो 14-year-old पूजा से मिलने की, तो आई वुड लाइक हग दैट लिटिल गर्ल एंड टेल हर दैट एवरीथिंग इज गोइंग टू टर्न आउट द वे यू वांट टू. हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज पूजा. और आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाली है बिकॉज आई एम इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू सीरीज ऑन माई चैनल टूडे. इट्स कॉल्ड हैशटैग पेप टॉक विद पिक्सी. विद दिस न्यू सीरीज आई विल ब्रिंग टू यू माई लाइफ एक्सपीरियंसेस, माई जर्नी टू मेक योर लाइफ अ लिटिल सिंपलर. आई नो लाइफ सिंपल नहीं हो सकती, बी इट anyway, but it's always good to hear about other people's stories and relate to it, ताकि हमें लाइफ में ये लगता है कि we are not alone. So yeah, that's what I am trying to create, a happy space for you guys where you, my pixie fam, can share anything with me, all candid, real. Beginning today, you can leave your questions, your topics, anything with a hashtag pep talk with pixie. Maybe koi bhi life stories you'd want to hear, I would be more than happy to share them with you in my next pep talk with pixie video. So yeah, without any further ado, let's get this series started. How I discovered myself, how I regained my lost confidence, how I found my happiness and my journey of self-love. Do tell me in the comment section below which part of the video you related the most with or something that touched your heart, and I'll be more than happy to read it. Let me take you back to 2014 when I was a young girl. I was a teenager back then, 14 saal ki thi. So I had my own set of problems जो हर teenager की life में हमेशा ही होती है. So like any other teenager, मेरी life में भी वही problems थी. I hated the way I look. I was like an average good in studies kind of a girl, and I was always up for co-curricular activities क्योंकि I loved being on the stage, I loved being in the spotlight. मुझे बहुत मज़ा आता था उनमें participate करने में. But the one thing that I loved doing even back then was writing. मुझे आज भी याद है prose writing competition था. मुझे नहीं पता था I had it in me. Though I was really good with diary entries or essays, जब English के paper में लिखना होता था I always used to score very good marks in it, but I never thought I could write a proper, you know, story. I took part in it out of nowhere क्योंकि I just thought कि किसी ना किसी चीज़ में तो participate करना है. I did not want to get on stage at that time because I thought I was fat and I was not good looking. I did not have that kind of confidence in me. I knew कि मैं अच्छा करूँगी and I could win it, but just because I was not feeling right about myself, I did not go for it. I instead went for writing. मैंने उस time पर भी अपनी real life experience की एक story बना के लिखी थी and I don't know how I wrote it. Maybe it was very fresh back then. मैं अभी उतनी अच्छे से बता नहीं पा रही हूँ क्योंकि कुछ segments में already भूल चुकी हूँ उस story के. But I remember I wrote it so beautifully and I won first prize for it. And I never thought I had it in me. It was just ki I wanted to take part in something. One aspect of myself was not ready to go on stage, so I thought, why not tell this story in a different way? Instead of going on the stage and telling it to everyone, why not I write and tell it to the whole school community? So I think in life, what I want to tell you guys out of this whole story is, sometimes in life you know that you're not ready for something, but it's always good to, you know, find out alternatives to that and do it. There are a lot of different ways to do a certain thing, and I think it's you who can decide what's right for you us time par. To kabhi kabhi life mein aapko aisa lagega that you are not ready for something, or you are not feeling the right power in you to do something, but it's up to you to find alternatives for that and do it. Because if you don't, if you give up altogether, sab kuch chhod dete ho, to aapko yaar pata hi nahi lagega ki aap kitna acha kar sakte the. I feel ki yaar agar maine wo give up kar diya hota to main nahi jeet pati wo, aur mujhe kabhi pata hi nahi lagta mere mein hai wo cheez ki main likh sakti hu, apni feelings express kar sakti hu, apni stories duniya ko bata sakti hu. तो दिस वॉज वन मोमेंट दैट डिफाइंड माई लाइफ फॉर मी. बहुत छोटा सा ही इंस्टेंस है यार, एंड आई इवन रिमेंबर द बुक आई वॉज गिफ्टेड. लाइक आई वन अ प्राइज, एंड बैक देन मेरे स्कूल में हमें ट्रॉफीज वगैरह नहीं देते थे. दे ऑलवेज यूज टू गिव अस अ सर्टिफिकेट एंड अ बुक. आई वन हाउ टू स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट लिविंग. And guys, I won this back in 8th standard, and तब मेरे पास इतना दिमाग नहीं था कि मैं इतनी ज़्यादा philosophical और अच्छी अच्छी books पढ़ूँ.
मैं अपनी वही एनिक ब्लाइटन एंड चिकन सूप फॉर टीनेज सोल में ही खुश थी. बट दिस वॉज वन बुक आई रेड वेरी लेटर इन लाइफ एंड आई रियलाइज गॉड मुझे तब भी सिग्नल्स दे रहे थे कि पूजा दिस इज योर ट्रैक, यू नीड टू यू नो यू नीड टू हैव अ फोकस इन योर लाइफ, दिस इज वॉट यू मेंट टू डू. और मुझे नहीं मिला था. अब जब मैं सोचती हूँ व्हेन आई कनेक्ट ऑल दोज डॉट्स, समटाइम्स इन लाइफ यू जस्ट इग्नोर योर सिग्नल, समटाइम्स इन लाइफ यू डोंट नो व्हाट टू डू. बट आई थिंक अगर आप अपना माइंड शुरू से ऐसा रखोगे ना कि द यूनिवर्स इज ऑलवेज सेंडिंग यू सिग्नल्स, देर इज अ पावर आउट देयर हु इज लुकिंग आउट फॉर यू, देन आपकी लाइफ थोड़ी सी ईजी हो सकती है. दिस वॉज वन इंसिडेंट इन माई टीनेज ईयर्स जिसने मुझे चेंज किया. द सेकेंड इंसिडेंट दैट हैपेंड विद मी वॉज अगेन इन आई थिंक 10th स्टैंडर्ड. मेरे बोर्ड्स थे, लाइक एवरी 10th ग्रेड स्टूडेंट आई वॉज टोटली नर्वस, आई डिडंट नो व्हाट टू डू. बिकॉज उस टाइम पे वो भी क्रेज होता है ना कि ओ माई गॉड 2 साल रह गए स्कूल के, आई एम लाइक अ ग्रोन अप नाउ, अब मुझे ये करना है वो करना है एंड ऑल. एट द सेम टाइम यू ऑल्सो हैव वेरी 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 स्ट्रॉन्ग पीयर प्रेशर. आपको तब ये भी लग रहा होता है आई डोंट लुक गुड, आई एम नॉट इन द पॉपुलर ग्रुप, आई एम मेंट टू डू अदर थिंग्स, माई गॉड माई पेरेंट्स आर नॉट अलाउइंग मी टू यूज इंटरनेट वाइल ऑल माई अदर फ्रेंड्स आर यूजिंग ऑकवर्ड एंड सेंडिंग ईच अदर स्क्रैप्स, टेस्टिमोनियल्स भेज रहे हैं ये करे वो करे और मुझे टाइम नहीं मिल रहा. ओह माई गॉड आई डोंट इवन हैव अ गुड इंटरनेट कनेक्शन एट होम, आई एम स्टिल यूजिंग डायल अप. तो यार दीज वर द थिंग्स दैट वर ऑन माई माइंड. मुझे ना फोमो हो रहा था लाइफ में कि यार मैं ना दूर रहती हूँ, मेरे सारे फ्रेंड्स आसपास रहते हैं. सो आई यूज टू लिव इन ईस्ट दिल्ली, ऑल ऑफ माई फ्रेंड्स वर अराउंड सूर्यनगर एंड ऑल ईस्ट दिल्ली एंड यूपी पीपल वुड अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग. सो वैशाली वसुंधरा ये वाला बेल्ट का था, एनसीआर के तरफ थे मेरे फ्रेंड्स एंड सम ऑफ देम वर ऑल्सो इन ईस्ट दिल्ली. बट दोस टाइम पर हम लोग स्कूटी वूटी इतनी नहीं चलाते थे और कुछ भी नहीं होता था, तो पेरेंट्स ऑल्सो डिड नॉट यूज टू अलाउ अस टू गो आउट बहुत ज़्यादा. तो बहुत फोमो होता था कि यार जो लोग पास पास रह रहे हैं वो लोग तो मिलते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, दे हैव अ लॉट टू टॉक अबाउट, बट आई बीइंग ऑन दी अदर साइड को नहीं पता लग पा रहा है. तो वो सारा फोमो होता था. तो आई स्टार्टेड यू नो बंकिंग क्लासेस, आई स्टार्टेड यूजिंग माई ट्यूशन टाइम टू यू नो गो एंड मीट माई फ्रेंड्स एंड ऑल ऑफ दिस लेड टू अ क्योस इन माई हेड. और मुझे समझ नहीं आया मैं क्या कर रही हूँ. एंड बहुत ज़्यादा ये भी रहता था हमेशा कि मे बी आई डोंट लुक गुड इनफ, इसीलिए मैं किसी रिलेशनशिप में नहीं जा पा रही, या फिर नो वन इज प्रपोजिंग मी, आई एम नॉट गोइंग ऑन एनी डेट्स या कुछ. बिकॉज अ लॉट ऑफ माई फ्रेंड्स वर डेटिंग बैक देन एंड आई वॉज नॉट, बिकॉज आई थिंक मेरे ना शुरू से दिमाग में एक ये भी कीड़ा था कि मैं ना बहुत ही ज़्यादा इमेजिन करती थी. आई ऑलवेज यूज टू थिंक कि नहीं सब कुछ ना बहुत ज़्यादा परफेक्ट होता है. माई फ्रेंड्स यूज टू डेट एनी वन लाइक क्लासमेट्स एंड ऑल. आई ऑलवेज वॉन्टेड कि नहीं कोई अलग होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होना चाहिए. मैं बहुत DDLJ वाइब्स में थी अपनी. But all of this led to a lot of disturbance in my life. I got clinically depressed out of it. I started overthinking. I did not used to sleep at night. और बहुत ही ज़्यादा सब कुछ खराब सा हो गया. Thankfully, fortunately, my parents were supportive enough. They understood my situation. They got me treated. बहुत ज़्यादा मेरी treatment चली. And all of this was in the 10th standard. Which is one of the crucial years of a student's life. Thankfully, I recovered. I scored a very, very awesome CGPA. It was almost 10. I think 9.8 या कुछ था. Good Lord. When my result came out, I was so happy. And जब मैंने देखा कि मुझे कितना सफर करना पड़ा, good 10 months, तो मुझे लगा कि यार it was not at all worth it. Even out there, जो मेरे friends होते थे, जो मुझे लगता था कि मुझे इन्हीं के जैसा बनना है, can't I be as hot as her? Like, can't I be as beautiful as her? All of that led me to, you know, develop these insecurities and inferiority complex in my mind that led to such bad mental health. और सब कुछ खराब हो गया था. I still thank God for, you know, bringing me back to life and giving me a direction. That whole incident helped me become who I am today and I'm so thankful for it. I'm so thankful to my parents for it. India mein guys aaj bhi mental health is something parents don't talk about. Unko lagta hai ki bahane bana rahe hai, padhna nahi hai, ya fir bahane bana rahe hai, inko faltu ke kaamon mein lagna hai, inko ayyashi karni hai, inko tuitions bunk karni hai. But you don't know what's happening in a child's mind and I think it's very, very important for the parents out there or for you guys who will be parents someday to understand how important a child's mental health is. Because, yaar, jab hum teenagers hote hain na, hume pata nahi hota hamare sath kya ho raha hai. Honestly, batao, hume lagta hai hum bahut bade ho gaye hain, but hume genuinely nahi pata hota hai ki hamare sath kya ho raha hai. And everything becomes so intimidating at that time.
और हमें नहीं पता होता कि हम कब अपनी डायरेक्शन खो दें. I was fortunate enough to come back and get on the right track, but not everyone is. So it's very important to understand your mental health. And even if you are a kid watching this right now, if you are a teenager, please take care of your mental health. Please read good things. Please start reading about mental health as soon as you can. Life mein, you are the only one who'll be there for you the entire life. It's high time we start discovering ourselves and start knowing ki hamare liye hame kya acha lagta hai. Agar aap khud ke kareeb nahi ho, agar aap khud se pyar nahi karte, to koi aur bhi aapse pyar nahi karega. And everything in life comes down to that one point, which is loving yourself. If you don't love yourself, no one else will, and that will complicate everything. Bahut zyada deep ho gaya, I know. Most of you must have paused the video abhi tak agar aap sun rahe ho ki main kya kya bol rahi hu. So please take care of your mental health and just be there for you. The third thing that changed my life was when I moved to Dwarka. So I always used to live at my place. Mera college bhi ghar ke paas tha, school bhi ghar ke paas tha. I never really went out for any job. But it was this when I got an opportunity to work in an MNC in Gurgaon. And I think that was the most brilliant move of my life when I went out. I learned a lot of things when I was living alone. I met the love of my life. I made a whole career out of it. And the most important thing, I discovered myself. I discovered what I wanted to do in life and what I really needed to do to make it come true. Dwarka mein, I was alone and I was not used to it. I am a kind of a person who likes being surrounded by people. Din mein, when people used to work, I was sleeping. Because I was working in night shifts, मेरी जो पूरी life बन गई वो मैं बन गई. तो I started discovering myself. I started knowing myself. मुझे ऐसा लगता है after good 22 years of my life, I met myself when I moved to Dwarka. I started discovering things that I like to do. मुझे पता लगा कि मुझे लिखना, मुझे अपने साथ टाइम बिताना, मुझे अपना एक वो चिल टाइम होता है ना टीवी लगा के लेस खाने वाला, बहुत अच्छा लगा. मुझे पता चला कि काइंड ऑफ पीपल आई लाइक टू मीट, व्हाट काइंड ऑफ मैन आई वांटेड फॉर मी, व्हाट काइंड ऑफ जॉब आई वांट टू डू फॉर द रेस्ट ऑफ माय लाइफ, व्हाट ड्राइव्स मी, व्हाट मेक्स मी हैप्पी, व्हाट मेक्स मी सैड, एवरीथिंग आई डिस्कवर्ड बैक देन. सो आई थिंक लाइफ में ना एक पोर्शन आपकी लाइफ का ऐसा रहना चाहिए जो आप अपने साथ बिताओ. मेरा ये लाइफ का जो सेगमेंट था बहुत अच्छा था मेरे लिए. आई थिंक 3-3.5 ईयर्स मेरी लाइफ पूरी चेंज हो गई. दिस ब्रिंग्स मी टू माय नेक्स्ट लेसन दैट आई लर्न्ड कि अपने साथ लाइफ में टाइम स्पेंड करना बहुत ज़रूरी है. ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यार आपको 3-4 साल अकेले ही रहना है. कभी कभी ऐसा भी होता है कि यू डोंट गेट दैट अपॉर्चुनिटी टू लिव अलोन. अपने लिए घर में टाइम निकालो. इवन इफ यू आर लिविंग विद योर पेरेंट्स, यू कैन स्टिल टेक आउट टाइम फॉर योर सेल्फ. 1-2 घंटा ही अपने दिन में निकालो एंड थिंक अबाउट वट यू लाइक टू डू इन योर लाइफ, वट मेक्स यू हैप्पी, वट ड्राइव्स यू, योर पैशन, एवरीथिंग. क्योंकि ना ये टाइम अगर आप अपने आप को नहीं दोगे ना तो आपकी आगे की लाइफ बहुत टफ हो जाएगी. यू वुड नॉट नो कि आपको किस चीज़ से खुशी मिलती है एंड दैट वुड अफेक्ट एवरीथिंग इन योर लाइफ. आई विल गिव यू एन एग्जांपल. आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पीपल अनहैप्पी इन देयर रिलेशनशिप्स इवन व्हेन दे हैव अ वेरी गुड पार्टनर. दिस हैपन्स ओनली बिकॉज व्हेन यू आर नॉट हैप्पी विद योर सेल्फ, व्हेन यू डोंट नो व्हाट ड्राइव्स यू, व्हाट मेक्स यू हैप्पी, तो आपको लगता है कि योर पार्टनर इज नॉट कीपिंग यू हैप्पी. वेयर इन द फैक्ट इज दैट यू डोंट नो व्हाट मेक्स यू हैप्पी, तो आपका पार्टनर भी आपको कैसे खुश कर देगा. तो आई थिंक अपने साथ टाइम स्पेंड करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है. दिस हेल्प्स यू डिस्कवर हु यू आर एंड इट हेल्प्स यू इन अ लॉट ऑफ एस्पेक्ट्स इन योर लाइफ. मेरे केस में आई डिस्कवर्ड राइटिंग. मैन का मैं आने के बाद व्हेन आई डिड नॉट हैव एनीवन टू टॉक टू, पेरेंट्स भी दूर थे, फ्रेंड्स व्रेंड्स सब दूर हो गए थे, ऑफिस वॉज न्यू, हार्डली न्यू एनीवन, आई मेड माय राइटिंग्स माय फ्रेंड एंड देन इंस्टाग्राम हैपेंड. आई स्टार्टेड माय पेज ऑन इंस्टाग्राम कॉल्ड पिक्सी राइट्स. इफ यू आर नॉट फॉलोइंग मी देयर, हियर इज द हैंडल, यू कैन प्लीज डू दैट. तो या आई स्टार्टेड दैट एंड इट ब्लू फॉर मी. लाइक पिक्सी राइट्स इज समथिंग नाउ आई कांट इमेजिन माय लाइफ विदाउट. And I got to help so many people out there. I would not even call it help. I would just say ki I was there for them when they needed someone, and it means a lot to me. क्योंकि मुझे भी life में कभी कोई चाहिए था उस time पर जब मैं छोटी थी. कोई नहीं था. My parents were there to sleep. They had to, but और कोई नहीं था. And I needed someone as a friend to be there for me, to talk to me. And I just wanted that to be to you guys. So I think I hope I'm making sense.
आई एम गेटिंग इमोशनल. ओके ओके. हमेशा मैं यूट्यूब वीडियोस देखती थी जो ये सिट एंड टॉक वाली, एंड पीपल यूज टू शेयर द स्टोरीज, और मुझे लगता था कि यार कैमरे के सामने बोलते बोलते भी क्या कोई इमोशनल हो सकता है. एंड नाउ व्हेन आई एम लुकिंग बैक एट माय लाइफ, और जब मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ तो मुझे भी बहुत ज़्यादा इमोशनल फील हो रहा है. मुझे लग रहा है कि मैं कितना आगे आ गई हूँ अपनी लाइफ में. एंड एवरीथिंग विल बी ब्यूटिफुल. अपनी लाइफ जीते रहो, अपने आप पे भरोसा रखो, एंड एवरीथिंग एल्स विल फॉल इन टू प्लेस. जस्ट गिव दैट प्रेशियस टाइम ऑफ योर्स टू योर सेल्फ एंड द वर्ल्ड विल बिकम मैजिकल. या गाइज, दैट वॉज इट फॉर टुडेज वीडियो. आई होप मैंने आपको बोर ना कर दिया हो, एंड आई होप आपको इसमें से कुछ कुछ मिले जो आप फॉलो कर सकते हो. अगर आप ऐसी वीडियोस फ्यूचर में भी देखना चाहते हो तो प्लीज़ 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 कमेंट सेक्शन में अपने टॉपिक्स, अपने क्वेश्चंस एक हैशटैग पेपटॉक विद पिक्सी के साथ डाल देना, एंड आई विल बी हैप्पी टू टेक इट अप इन द नेक्स्ट वीडियो. प्लीज़ कमेंट करना और मुझे ज़रूर बताना, बिकॉज योर कमेंट्स, योर लाइक मोटिवेट्स मी अ लॉट, एंड इट गिव्स मी दैट पुश टू क्रिएट मोर कॉन्टेंट फॉर यू. एंड इफ स्टिल नॉट सब्सक्राइब टू माई चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब करो. प्लीज़ शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली. एंड या इफ यूर ऑन दिस चैनल फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम, चेक आउट ऑल माई वीडियोज. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. आई मेक प्रीटी ऑसम कॉन्टेंट ऑन ऑल माई सोशल्स. Follow me on Instagram, Facebook, Twitter and Snapchat, and I'll see you guys in the next one. Bye.